हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो गाइस, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं मोबाइल फ़ोन के स्पीकर या फिर साउंड प्रॉब्लम के बारे में कि गाइस आपके अभी फ़ोन पे अगर कोई कॉल करता है तो साउंड वाली प्रॉब्लम आ जाती है या फिर माइक वाली प्रॉब्लम आ रही है। तो कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। 2-3 स्टेप बताएंगे, आप उनको फॉलो कर लेंगे तो आपके प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो सकता है। तो चलिए हम आपको बताते हैं कैसे गाइस करना है। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और एक प्यारा सा कमेंट भी कर देना। तो सबसे पहले क्या करना है, जाना है आपको अपने सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर एक सेटिंग मिलेगी साउंड एंड वाइब्रेशन का। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर चेक करना है साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करके। गाइस यहाँ पर आने के बाद आपको देखिए चेक करना है कि आपका वॉल्यूम पूरा है कि नहीं। यहाँ पर रिंगटोन जो भी है वो यहाँ पर सभी आपको यहाँ से चेक कर लेना है। और गाइस चेक करने के बाद अब आपको क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पर देखिए चेक करना वॉल्यूम बटन फंक्शन। तो यहाँ मीडिया वॉल्यूम पे रहने देना है, रिंगटोन रहेगा तो मीडिया कर लेना। अब आना है आपको सिंपली बैक, और बैक आने के बाद गाइस अब आपको जाना है नीचे और यहाँ पर एक सेटिंग मिलेगी एडिशनल सेटिंग्स। आपको इस एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक करना है या फिर आप ऊपर सर्च कर सकते हैं, एडिशनल सेटिंग आपको मिल जाएगी। फिर आपको एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आपको आना है नीचे और यहाँ पर एक सेटिंग खोजनी है बैकअप एंड रीसेट। आपको बैकअप एंड रीसेट वाली सेटिंग पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर क्लिक करने के बाद दो सेटिंग आपको मिलेगी, रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स और रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली। तो गाइस आपको दूसरे वाले सेटिंग पे क्लिक करना है, रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली, क्योंकि हमारे मोबाइल में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है जिससे कि माइक वाली प्रॉब्लम आ रही है। तो चलिए हम क्लिक करते हैं रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली पे। और गाइस जैसे क्लिक करेंगे अब आपको यहाँ पर रीसेट कर देना है। जैसे ही आप इतना कर लेते हैं, हो सकता है आपका फ़ोन जो है पावर ऑफ हो जाए, स्विच ऑफ हो जाए। अगर स्विच ऑफ हो जाए तो आपको स्विच ऑन कर देना है, या फिर आपकी सेटिंग जो अपने आप ही ऐसे रिस्टार्ट हो जाएगी, फ़ोन पावर ऑफ भी नहीं होगा। और यहाँ पर आपका इंटरनेट और वाईफाई ऑन हो जाएगा और आप में के फ़ोन में जो भी प्रॉब्लम रहेगी माइक वाली या फिर स्पीकर वाली, सब यहाँ पर सॉल्व हो जाएगी। तो गाइस आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू दोस्तों, हैव ए नाइस डे।